हेलो दोस्तों, मैं डॉक्टर रवि कश्यप आपका स्वागत करता हूं अपने यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों, आज हम बात करेंगे एल कफ सिरप के बारे में। इसके यूज़ क्या हैं, साइड इफ़ेक्ट क्या हैं, बेनिफिट्स क्या है, ये सब जानकारी हम आपको इस वीडियो में देंगे। कृपया करके वीडियो अंत तक देखिए। वीडियो शुरू करने से पहले यदि आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को दबा दें ताकि मेरी आने वाली सभी वीडियो आपको आसानी से मिल सके। दोस्तों, सबसे पहले हम इसके कंपोजिशन के बारे में बात करेंगे तो इसमें ब्रोमिक्साइन 2 mg, टर्ब्यूटालाइन सल्फेट 1.25 mg, गुआइफेंजन 50 mg और इसमें मेंथोल जो है 0.5 mg इसमें मिला हुआ है। इस कफ सिरप को एल्केम फार्मास्यूटिकल द्वारा इसको बनाया गया है। दोस्तों, इसके प्राइस के बारे में बात करें तो इसमें जो MRP है वो 85 रुपीज़ की है, लेकिन ये आपको फार्मासिस्ट से आपको 50-60 रुपये में आसानी से मिल जाएगा। इस कफ सिरप में प्रिंट इतना है बट ये इतना कॉस्टली नहीं होता है। दोस्तों, अब इसके हम इस्तेमाल के बारे में बात करते हैं तो एलकफ कफ सिरप यदि आपको खांसी आ रही है, अंत की खांसी आ रही है, तब एलकफ कफ सिरप का इस्तेमाल कर सकते हैं। यदि आपको जुखाम है, नाक से पानी बह रहा है, तब भी आप एलकफ कफ सिरप का इस्तेमाल कर सकते हैं जुखाम को ख़त्म करने के लिए। यदि आपको चेस्ट में बहुत ज़्यादा बलगम है तो ये एलकफ कफ सिरप उन बलगम को छोटे छोटे भाग में डिवाइड करके आपके शरीर से बाहर निकालने का कार्य करता है। यदि आपको खांसी की वजह से सांस लेने में दिक्कत हो रही है, तब भी आप एलकफ कफ सिरप का इस्तेमाल आप कर सकते हैं कि आपको सांस लेने में दिक्कत की जो प्रॉब्लम है वो दूर हो सके। यदि आप ड्राइव करते हैं, ड्राइव करते समय आपके मुंह में या फिर नाक में कुछ डस्ट चली गई हो, सांस लेने में दिक्कत हो, तब भी आप एलकफ और ऑरेंज कफ सिरप का इस्तेमाल कर सकते हैं। इससे आपके शरीर में जो होने वाले अंदर के डस्ट गए हैं उनको ये बाहर करता है। दोस्तों, अब हम इसके साइड इफ़ेक्ट के बारे में बात करें कि इसके क्या क्या साइड इफ़ेक्ट हैं तो दोस्तों, इसके साइड इफ़ेक्ट इस प्रकार देखे गए हैं। इसको पीने के बाद में आपका सिर दर्द होने लगता है, या फिर आपको उल्टी आने लगती है, या फिर आपको चक्कर आता है, या फिर आपके शरीर पर छोटे छोटे रैशेस पड़ जाते हैं। दोस्तों, ये सब इसके साइड इफ़ेक्ट हैं। इनमें से कोई भी आपको साइड इफ़ेक्ट दिखते हैं या इसके अलावा और कोई साइड इफ़ेक्ट दिखते हैं तो तुरंत अपने डॉक्टर्स को इसके बारे में बताएं। दोस्तों, अब इसके डोज के बारे में बात करें तो ये आपके कंडीशन के अकॉर्डिंग ही आपको ये दिया जाता है। दिन में 2 टाइम, खाना खाने के बाद में 10 ml, या फिर आपको खाना खाने के बाद में 5 ml 3 टाइम भी आप इसको ले सकते हैं। ये आपके समस्या पर निर्भर करता है कि आपको कितनी ज़्यादा समस्या है, उसके अकॉर्डिंग ही एलकफ कफ सिरप का इस्तेमाल दिया जाता है आपको। वीडियो को अंत तक देखने के लिए आपका धन्यवाद।